अस्सलाम वालेकुम पाक व्यूअर्स, मेरा नाम है ज़िशान और हाजिर है एक और प्रोडक्ट शोकेस के साथ। आज आपकी गाड़ी के लिए एक बड़ी ज़बरदस्त कलेक्शन आइटम लेके हैं, तो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं हमारा कॉर्डलेस वैक्यूम के बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या रिसीव होता है और ये कैसे काम करता है। तो सबसे पहले हमारा वैक्यूम क्लीनर है, डिवाइस इटसेल्फ ये कम्प्लीटली कॉर्डलेस है, इसको उसके साथ कोई पावर केबल कोई ऐसी चीज़ नहीं है। देन इसका एक होल्डर माउंट है, चार्जिंग के टाइम पीछे इसकी पावर केबल आ गई, जिस पावर केबल के थ्रू आप इसको चार्ज करेंगे और ये डेस्क के ऊपर ऐसे स्टैंड की तरह पड़ा रहेगा। हमारे पास इसके बॉक्स के अंदर एक इसका ब्रश है, एक पावर केबल है, देन एक इसकी एक्सटेंशन है। तो हमारे गाड़ी के इंटीरियर के ऊपर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें घास है, पत्ते वगैरह हैं, टिश्यू पेपर है, तो हमने ये ऐसी चीज़ें जो शूज़ वगैरह के साथ गाड़ी के इंटीरियर के अंदर कॉमनली होती हैं, कुछ माइनर डस्ट हैं, तो वैक्यूम हमारा चार्ज है, तो हम इसको स्टार्टअप करते हैं। इसके साथ इट्स योर चॉइस कि आप इसके आगे अगर ब्रश लगाना चाहते हैं तो आप इसके आगे ब्रश लगा सकते हैं। अगर आप इसके आगे एक्सटेंशन लगाना चाहते हैं, जो कि ये कॉर्नर वाले एरियाज़ हैं जिसके अंदर आपको एक्सटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी, तो हम इसके आगे एक्सटेंशन भी अटैच करके आपको दिखा देते हैं। तो सबसे पहले मैं इसके आगे एक्सटेंशन लगा रहा हूँ ताकि हम इसकी जो है मैक्सिमम कैपेसिटी जो है ले सकें। तो इसको स्टार्ट करते हैं। अब मैं इसकी एक्सटेंशन उतार रहा हूँ और मैं इसको एक ब्रश वाला यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि कारपेट है, कारपेट हमारा फैब्रिक फॉर्म में, तो ये डस्ट है। और आप इसको ब्रश उतार दें। अब हम इसको जो हमारी मोटी मोटी चीज़ें हैं उसकी सक्शन अच्छी है कि आप पहले ऑब्वियसली बाय बुक चलें, तो आप सबसे पहले कारपेट से जो हैवी आइटम्स हैं वो लिफ्ट करेंगे। देन मैं इसके आगे ब्रश यूज़ कर रहा हूँ। देन आपको इसको दिखाते हैं कि इसने हमारे कारपेट में से जो कि ज़्यादा डस्टी था उसको हम कैसे रिमूव करेंगे। तो इसके ऊपर लॉक एंड अनलॉक साइन है, हम सिंपली इसको अनलॉक की तरफ रोटेट करेंगे। ये हमारी डिवाइस और ये हमारी कार्ट्रिज। तो आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से डस्ट जो है वो लिफ्ट कर रहा है और इसकी कैपेसिटी वाइज कॉर्डलेस है, आप इजीली गाड़ी में रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस छोटे से कॉर्डलेस वैक्यूम ने हमारी गाड़ी के अंदर से क्या गन निकाला है और क्या गन एक्सट्रैक्ट हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा न्यू वैक्यूम जो था उसने मैट के ऊपर से क्या डस्ट एक्सट्रैक्ट किया और क्या इसके रिजल्ट से। आप इस फ़िल्टर को हवा मार सकते हैं, आप इस फ़िल्टर को पानी में डिप करके अच्छी तरह झाड़ के वापस भी प्लेस इन कर सकते हैं। एक और इस चीज़ की मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगी, जो कि जिसमें ये सबसे ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली था, इसको लॉक करने के लिए हम वापस इसका जो एरो पॉइंट है उसको अपने अनलॉक पोजीशन में लाएंगे और सिंपली इसको लॉक कर देंगे। तो हमारा कॉर्डलेस वैक्यूम गाड़ी के साथ भी चार्ज हो सकता है। इसके साथ जो है स्टैंडर्ड एंड्रॉयड केबल है और इसके ब्रैकेट के साथ आप इसको गाड़ी में ही रख के अगर आप ट्रैवलिंग पे जा रहे हैं तो आप इसकी चार्जिंग पोर्ट, हमने सिग्नल लाइटर के साथ अपना एक चार्जर लगाया हुआ और इसके साथ दी हुई केबल के थ्रू हम इसको चार्जिंग पे लगा रहे हैं ताकि ये दौरान सफ़र भी चार्ज हो जाए और जब हमें इसकी ज़रूरत हो तो ये हमें गाड़ी के अंदर चार्ज मिले। तो चार्जिंग लगाने से आप देख सकते हैं कि इसकी पावर की लाइट ब्लिंक होना शुरू हो गई है और ये आपके गाड़ी में ड्राइव करने के साथ साथ ही चार्ज हो जाएगा और इसको आप एनी टाइम एनी डे यूज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट जब आप फैमिली के साथ बाहर आए तो नॉर्मली गाड़ी के अंदर बच्चे जो हैं अगर कुछ गाड़ी में खाते पीते हैं या स्नैक्स वगैरह यूज़ करते हैं, स्पेशली चिप्स, तो आप वो काफ़ी हेक्टिक होता है सीट से लिफ्ट अप करना, तो आप इस कॉर्डलेस वैक्यूम के थ्रू अपनी गाड़ी को ईजिली साफ़ कर सकते हैं बगैर किसी हेक्टिक के। तो इस कॉर्डलेस वैक्यूम क्लीनर को आप घर बैठे हासिल कर सकते हैं और हमारी स्क्रीन के ऊपर दिए हुए नंबर के थ्रू भी ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। इंशाल्लाह हाजिर होंगे नेक्स्ट टाइम एक और एपिसोड के साथ। तब तक ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।